एक तो हम प्लांट डिजीज पढ़ेंगे एंड कुछ पोस्टलेट्स क्या हैं वो पढ़ेंगे। इन द प्रीवियस लेक्चर आई हैव आल्सो आई हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड अबाउट द प्लांट डिजीज द डेफिनेशन। हियर आई विल रिकैप्चुलेट द डेफिनेशन ऑफ द प्लांट डिजीज विच गोज एज एनी फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर और स्ट्रक्चरल एबनॉर्मैलिटी दैट इज डेलीटेरियस एदर टू द होल प्लांट or just part or even the product that reduces economic value of the plant. कोई भी ऐसा physiological disorder या कोई abnormality जो किसी structure को affect करे जो harmful हो या तो पूरे plant के लिए या किसी इसके part के लिए, for example आप leaf ले लीजिए, root ले लीजिए, fruit ले लीजिए या किसी product के, जिससे इसका economic value जो है वो घट जाए, that is defined as plant disease. Today's lecture is actually about the classification of disease. We know we have got different diseases of plants which reduce the productivity of the plants. And as far as classification of plant disease is concerned, there are different criteria on which the classifications have been made so far. So we will discuss one by one. The first classification of plant disease is based on the type of infection. Infection जो है, जैसे ही कोई डिजीज किसी प्लांट को लग गई तो वो एक ही पार्ट में रेस्ट्रिक्ट रहती है कि पूरे के पूरे प्लांट में फैल जाती है। अब बहुत सारी ऐसी डिजीज होती हैं जो एक खास एरिया ऑर्गन के एरिया में या एक प्लांट पार्ट को ही इफेक्ट करते हैं एंड जो रेस्ट ऑफ प्लांट है उसमें इफेक्ट नहीं होता। सच टाइप ऑफ डिजीज आर रेस्ट्रिक्टेड ओनली टू अ डेफिनेट एरिया ऑफ एन ऑर्गन or part of the plant, not the whole plant. That is called as localized disease. वो disease जो एक खास organ या plant part को affect करे, लेकिन पूरे plant पे ना फैले. That is called localized disease. इसकी example जैसे leaf spot. अब ये क्योंकि जो leaf spots होते हैं, they are restricted only to the leaves, so they are classified as localized disease. Number second is systemic disease. सिस्टमिक डिजीज यही होता है कि फॉर एग्जाम्पल कोई पैथोजन जो है इसने इन्फेक्ट किया किसी प्लांट को, ऑब्वियसली वो एक खास पॉइंट पे इन्फेक्ट करेगा एंड उसके बाद होता क्या है कि जैसे फॉर एग्जाम्पल किसी लीफ पे इसने इन्फेक्ट किया देन वो लीफ से जाके पूरे के पूरे प्लांट बॉडी में फैलता है। तो जितने भी होस्ट जो प्लांट जो होस्ट होता है, जितने भी इसके टिश्यूज है सब को इन्फेक्ट करता है, ऐसे वाले डिजीज को हम बोलते हैं सिस्टमिक डिजीज। So systemic disease is that disease in which the pathogen, although it spreads from a single infection, but later on it infects all or most of the host tissues. For example, यहाँ पे एक fungal disease है that is called downy mildew. इसमें भी क्या होता है कि ये पूरे के पूरे plant जो tissues है उनको फैलता है. So it is a type of systemic disease. I will repeat, based on the type of infection, we have got two types of plant disease. Number one is localized plant disease, those diseases which are limited to a definite area of an organ or a part of a plant and does not spread to all of the body of the plant. This is called a localized disease. For example, leaf spots. The second one is systemic disease. In this disease, the pathogen, although it starts from a single infection point, but later on it infects almost all or most of the host tissues. So here we have example of downy mildew. So this was the classification of plant disease based on the type of infection. Similarly, we have got three more types of disease based on the type of perpetuation and spread. कि कैसे फैलता है? What are the main transmission structures होते हैं? वो कौन से होते हैं? Based on the type of spread, we have got again three types of disease. Number one is soil-borne disease. अब बहुत सारे ऐसे pathogens होते हैं, जो causal agents होते हैं. वो फैलते हैं ओनली थ्रू द सॉइल। सो सच टाइप ऑफ डिजीज आर कॉल्ड सॉइल बॉर्न डिजीज। ये बहुत ही इजी है। सो सॉइल बॉर्न डिजीज आर दोज डिजीज व्हिच आर परपेचुएटेड और स्प्रेड थ्रू द सॉइल। जो इनका कॉजल एजेंट होता है या पैथोजन जो होता है इनका, वो स्प्रेड करते हैं ओनली थ्रू द सॉइल। फॉर एग्जाम्पल हमारे एक फंगस है पाइथियन, इसको बोलते हैं। अब पाइथियन क्या करता है कि ये परपेचुएट करता है या स्प्रेड होता है थ्रू द सॉइल।
एंड इससे डिजीज होती है, जैसे डैम्पिंग ऑफ होता है. सो दिस इज द टाइप ऑफ सॉइल बॉर्न डिजीज. इसी तरह वी हैव अनदर टाइप ऑफ डिजीज दैट इज कॉल्ड सीड बॉर्न डिजीज. अब सीड बॉर्न डिजीज में क्या होता है कि डिजीज को फैलने में कौन मदद करता है? द सीड्स और द सीड मटीरियल. तो ऐसे भी ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो फैलते हैं कैसे? डिजीज की वजह से. अब इसमें भी दो टाइप्स हैं. एक तो होगा कि वो सीड के अंदर, जो सीड के अंदर रहते हैं वो. दूसरा होता है विच लाई ऑन द सरफेस ऑफ द सीड. तो जो अंदर रहता है दैट इज कॉल्ड इंटरनली सीड बॉर्न डिजीज. एंड जो पैथोजन कहाँ रहता है? ऑन द सरफेस ऑफ द सीड, दैट इज कॉल्ड एक्सटर्नली सीड बॉर्न डिजीज. सो सीड बॉर्न डिजीज आर दोज डिजीजेस वेयर द परपेचुएशन एंड स्प्रेड ऑफ द डिजीज ऑकर्स मेनली थ्रू द सीड्स. We have got two types of these seed-borne disease. Number one is internally seed-borne disease and externally seed-borne disease. Internally seed-borne disease वो होती है कि यहाँ पे जो pathogen होता है that resides inside the seeds. For example, loose smut of wheat, which is caused by ostrilago. And second example, जो external seed-borne disease की है that is blast of rice caused by Pyricularia oryzae. So this is the seed-borne disease. Number third is airborne disease. अब airborne disease वो होता है कि जहाँ पे pathogen, जो causal agent जो होता है, that is spread by the wind. वो wind की वजह से, air की वजह से, एक जगह से दूसरी जगह फैलता है. अब इसमें example जैसे हमारे पास है leaf spot, early leaf spot and late leaf spot of groundnut. अब groundnut जो होता है इसमें टू टाइप्स ऑफ लीफ स्पॉट्स होते हैं. एक होता है अर्ली लीफ स्पॉट एंड सेकंड होता है लेट लीफ स्पॉट डिपेंडिंग ऑन द सीजन. जो पहले आता है दैट इज कॉल्ड अर्ली लीफ स्पॉट एंड जो बाद में इनसाइड होता है दैट इज कॉल्ड लेट लीफ स्पॉट. एंड दोनों में क्या होता है कि जो कॉजल एजेंट है जैसे यहाँ पे सर्कोस्पोरा है और फियोसेरियोप्सिस है. अब दोनों जो ये जो है कॉजल एजेंट जो है दे आर स्प्रेड ओनली थ्रू द विंड और एयर. So, side type of diseases where the causal agent are spread by wind or air, they are termed as airborne disease. I will recapitulate. Depending on the type of perpetuation and spread, we have got three types of disease. Those diseases which are spread through the soil, they are called as soil-borne disease. Example is damping of disease caused by Pythium fungi. Second is root rot causing by Rhizoctonia. The second is seed-borne disease, where the perpetuation and spread of the disease is caused by the seed or seeding seed material. It may be internally seed-borne or externally seed-borne. Example of internally seed-borne disease is the loose smut of wheat caused by ostrilago. And the example of externally seed-borne disease is blast of rice, which is caused by Pyricularia oryzae. The third example, the third type of the disease is airborne disease, where the causal agents or pathogens are spread by wind or air. For example, we have got two spots, disease spots of groundnut, early leaf spot and late leaf spot, which are caused by Cercospora and Phaeoceriopsis. So the both the diseases here, the causal agents are spread by the wind, so they are classified as airborne diseases. The third classification, it is based on the extent of occurrence and geographical distribution. Ek bar koi disease ho gayi, ab ye kahan phailti hai, kaun se geographical area mein and kab tak iska effect rehta hai. So depending on that, we have again four types of disease. Number one is endemic disease. It is also called phytotic disease. The pehli disease hai, depending on the extent of occurrence and geographical distribution, that is endemic or amphitotic disease. Ab ye jo disease hai, ye kya hota hai ki ya to ye kamobesh year after year kisi khas locality mein phailti hai. It is restricted to a specific locality or a country. Theek hai? इट में ऑकर ईयर आफ्टर ईयर, एक किसी खास इंटरवल के बाद आती है. बट इसमें एक ही कैरेक्टरिस्टिक फीचर यह है कि इट इज रेस्ट्रिक्टेड टू अ कंट्री और अ लोकेलिटी.
इट मे बी मॉडरेट और इट मे बी इवन सीवियर. फॉर एग्जाम्पल एक डिजीज है पोटैटो की, दैट इज कॉल्ड वॉट डिजीज ऑफ पोटैटो. अब ये जो डिजीज है ये बस देखी जाती है दार्जिलिंग में, सो इट इज एंडेमिक टाइप ऑफ डिजीज. सो एंडेमिक टाइप ऑफ डिजीज या एंडेमिक डिजीज और एनफाइटोटिक डिजीज इज दैट डिजीज विच में मोर और लेस कॉन्स्टेंटली ऑकर ईयर आफ्टर ईयर इन द इंटरवल्स. इट मे बी मॉडरेट एंड सीवियर बट इट ऑकर्स इन अ डेफिनेट लोकेलिटी और अ कंट्री. एग्जाम्पल इज वॉट डिजीज ऑफ पोटैटो. It is endemic in Darjeeling and is caused by Syncytrium. इसी तरह एक और disease है, वो Asia में ही ज़्यादातर फैलती है. It is restricted only in only to Asia. That is the stress canker. एक बहुत well known disease है, the stress. So it is caused by Xanthomonas. अब ये जो disease है, it is most prevalent only in the Asia. So it is also a type of endemic disease. Third example is the disease caused by Puccinia purpurea. Ab ye jo Puccinia hai, it causes rust in sorghum, that is called sorghum rust. Lekin ye jo sorghum rust hai, it occurs only in India. Ab ye jo diseases hain, kyunki ye ek khas locality ya country mein hi pai jati hain, that is why they are classified as endemic or enphytotic disease. Ab second type jo hai इन डिजीज का, दैट इज एपिडेमिक और एपिफाइटोटिक डिजीज. देखिए अब एपिडेमिक तो आपने सुना ही होगा. अब ये डिपेंड करता है कि ये प्लांट की डिजीज है कि एनिमल्स की डिजीज है. इफ इट इज ए प्लांट डिजीज देन इज कॉल्ड एपिफाइटोटिक डिजीज एंड इफ इट ऑकर्स इन एनिमल्स देन इज कॉल्ड एपिफाइटोटिक डिजीज. ठीक है, अब ये जो एपिडेमिक डिजीज जो है, ये वो डिजीज है जो ये भी एक खास पीरियड में हो जाती है होस्ट्स में, लेकिन इसका जो वाइड स्प्रेड जो होता है ये बहुत ज्यादा एरिया में फैलती है. एपिडेमिक डिजीज जो होता है ये सडनली कहीं पे ये फैलना शुरू कर देती है, लेकिन ये बहुत एरिया में फैलती है एंड इसका जो एक्सटेंट ऑफ डिस्ट्रक्शन है वो ज्यादा होता है कंपेयर टू एंडेमिक डिजीज. एपिडेमिक और एपिफाइटोटिक डिजीज वो डिजीज होती है जो सडनली कहीं आउटब्रेक हो जाए, लेकिन फिर ये पीरियोडिकली फैलने लगती है और ए वास्ट एरिया एंड इट कॉजेज एक्सटेंसिव लॉसेस और कंप्लीट डिस्ट्रक्शन. अब इसकी एग्जांपल बहुत सारी हैं. फॉर एग्जांपल वी हैव गॉट अ वेरी कॉमन डिजीज कॉज्ड बाय पक्सिनिया ग्रैमिनस. इट कॉजेज वीट स्टेम रस्ट. सेकेंड एग्जाम्पल इज पाउडरी मिल्ड्रिव. ये इरिसिस की वजह से होती है. सिमिलरली वी हैव गॉट a late blight of potato caused by phytophthora infestans and we have another disease sugarcane red rot. Other example is downy mildew of grapevine and rice blast caused by pyroclearia oryzae. Ab ye jo diseases hain ye to periodically outbreak hoti hai ek region mein and phir spread hoti hai and iska jo hota hai jo effect hota hai wo severe hota hai. या कोई कंप्लीट डिस्ट्रॉय कर सके या पूरा एक्सटेंसिव लॉसेस हो जाती है इस डिजीज की वजह से. इधर कॉल्ड एपिडेमिक और एपिफाइटोटिक डिजीज. नंबर थर्ड इज स्पोरैडिक डिजीज. अब कोई डिजीज ऐसी होती है जो इररेगुलरली आपको पता नहीं है कि कब आ जाए और कब नहीं आ जाए. इनका कोई खास कोई सिक्वेंस नहीं होता कि कब आ जाएंगे तो ये, लेकिन होती क्या है कि लिमिटेड एरियाज में लोकेशन में पाई जाती है. अब इन डिजीज को जो इररेगुलर इंटरवल्स में होती हैं प्लांट्स में, दैट आर कॉल्ड एज स्पोरैडिक डिजीज. फॉर एग्जांपल वी हैव गॉट अ डिजीज कॉल्ड एज फ्यूजेरियम विल्ट. ये कॉटन में होती है एंड इज कॉज्ड बाय फ्यूजेरियम ऑक्सिस्पोरिन. या इसी तरह और एक एग्जांपल है ग्रेन सुमट ऑफ सोरगम एंड वीट लूज सुमट कॉज्ड बाय ऑस्ट्रेलिया. अब ये जो डिजीज है यू कैनॉट डिटरमाइन कि कब हो जाए डिजीज. ऐसे डिजीज जो इररेगुलर इंटरवल्स में आ जाए किसी खास लिमिटेड एरिया या लोकेशन में, दैट आर कॉल्ड स्पोरैडिक डिजीज. वंस अगेन आई विल रिपीट, स्पोरैडिक डिजीज वो डिजीज होती हैं जो एक खास जिनका कोई खास इंटरवल में नहीं पाया जाता बट इररेगुलर पता नहीं होता कि कब कैसे इमर्ज हो जाए. ये किसी लिमिटेड एरिया लोकेशन में पाई जाती हैं, इनको बोलते हैं स्पोरैडिक डिजीज. एंड थर्ड इज पैंडेमिक डिजीज. अब पैंडेमिक डिजीज जैसे हमारा COVID-19 है. अब ये जो पैंडेमिक डिजीज है इसमें मोर्टेलिटी
बहुत लार्ज नंबर में होती है एंड ये बहुत ज्यादा स्प्रेड होता है एदर इन अ कंट्री कॉन्टिनेंट और इवन वर्ल्ड। ऐसी डिजीज भी होती है ये जो जब फैलती है तो पूरा के कंट्री या इसके कॉन्टिनेंट या वर्ल्ड को ही कवर करती है एंड इनकी वजह से इसका खास कैरेक्टरिस्टिक फीचर ये है कि इसमें मास मोर्टेलिटी मतलब डेथ ज्यादा रेट पे हो जाती है। सो सच टाइप ऑफ डिजीज आर कॉल्ड पैंडेमिक डिजीज लाइक वी हैव गॉट COVID-19। इन केस ऑफ प्लांट्स वी हैव गॉट लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो एंड वीट स्टम रस्ट। सो दीज डिजीज दे आर प्रेवेलेंट and throughout a wide area and involves mass mortality. So they are called as pandemic disease. मैं फिर से दोहराऊंगा, depending on the extent of occurrence and geographic distribution, कहाँ कहाँ फैलती है, we have got four types of disease. Number one is endemic disease. It is also called enphytotic disease. This disease, it occurs more or less constantly after a specific period of time. Like year after year, in a moderate to severe form, in a country or a locality, specific country or locality, that is called endemic disease. Examples are what is the potato, citrus canker, and sorghum rust. The second is epidemic or epiphytotic disease. This type of disease, it outbreaks suddenly and occurs periodically over a wide area. But results in extensive losses or complete destruction. Examples of epidemic diseases are wheat stem rust, powdery mildew, late blight of potato, etc. Number third is sporadic disease. Site diseases which occur at irregular intervals over limited areas or locations. They occur in relatively few instances. The examples of sporadic diseases are Fusarium wilt of cotton, grain sumata of sorghum, and wheat loose mud. Number four is pandemic disease. Pandemic diseases are those diseases which are prevalent throughout the country, continent, or world, but involves mass mortality or deaths in huge numbers. The examples of pandemic disease in case of plants are late blight of potato and wheat stem rust. Now, one more classification of plant disease is based on the nature of causal agent. जो ये causal agent है, जो कोई disease cause करता है, इसका nature क्या है? We have got two types of disease based on the nature of causal agent. या तो ये जो causal agent है, ये non-living हो सकता है या living. It may be abiotic or biotic. So depending on that, we have got two types of disease. Number one is non-infectious disease or non-parasitic disease. अब कोई डिजीज ऐसी होती है जो नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म की वजह से होता है। मैं पहले भी कह चुका हूँ कि कुछ डिजीज ऐसी होती हैं जो अनफेवरेबल एनवायरमेंटल कंडीशंस की वजह से होता है। फॉर एग्जांपल, अब कहीं पे टेम्परेचर हाई या लो हो सकता है, वाटर कहीं पे ज्यादा होगा, या जैसे फ्लड्स आता है या वाटर स्कैर्सिटी होगा, इसी तरह सॉइल में सॉल्ट की कंसेंट्रेशन ज्यादा है, पोल्यूशन ज्यादा है, न्यूट्रिएंट जो होता है या तो ये ज्यादा क्वांटिटी में होगा या लेस क्वांटिटी में होगा। अगर लेस क्वांटिटी में होगा दैट इज कॉल्ड न्यूट्रिएंट डिफिशिएंसी, अगर ज्यादा क्वांटिटी में होता है इससे भी एक नेगेटिव इफेक्ट पड़ता है प्लांट पे, दैट इज कॉल्ड न्यूट्रिएंट टॉक्सिसिटी। अब ये जो फैक्टर्स हैं दी आर ऑल एबायोटिक फैक्टर्स, जहाँ पे किसी जो कोई ऑर्गेनिज्म का रोल नहीं है। तो सच टाइप ऑफ डिजीज आर कॉल्ड नॉन इन्फेक्शियस डिजीज और नॉन पैरासाइटिक डिजीज। So these are caused by non-living organisms and inka ek feature hai, they usually do not spread to others. And the examples are blossom and rot of potatoes. We have got blank heart of potatoes, scald of apples. Ab ye jo sari disease hai, ye to environmental conditions ki wajah se hoti hai. They are called as non-infectious or non-parasitic disease. Number second is infectious disease or parasitic disease. Ab koi disease aise hoti hai jinka causal or जो एजेंट होता है दैट इज एन ऑर्गेनिज्म। इट मे बी अ फंगस, बैक्टीरिया, एल्गी, नेमेटोड, वायरस और इवन पैरासिटिक एंजियोस्पर्म। अब अगर कोई भी ऑर्गेनिज्म डिजीज का कॉजल एजेंट हो, सच डिजीज आर कॉल्ड इन्फेक्शियस और पैरासिटिक डिजीज। एंड दीज डिजीज यूजुअली स्प्रेड, दे आर कंटेजियस और इन्फेक्शियस एंड स्प्रेड फ्रॉम द डिजीज प्लांट्स टू द हेल्दी वंस।
अब इसमें क्योंकि डिजीज कॉज करता है, दैट इज पैरासाइट, एंड जिसपे डिजीज कॉज करता है दैट इज कॉल्ड ए होस्ट। एंड ये जो पैथोजन है ये किसी खास पार्ट ऑफ प्लांट में रह सकता है या पूरे के पूरे प्लांट बॉडी में भी रह सकता है। सो आई विल रिपीट, डिपेंडिंग ऑन द नेचर ऑफ द कॉजल एजेंट देर आर अगेन टू टाइप्स ऑफ डिजीज, प्लांट डिजीज। नंबर वन इज नॉन इन्फेक्शियस और नॉन पैरासाइटिक डिजीज, दीज आर दो डिजीज वेयर द कॉज ऑफ द डिजीज आर द इज द नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म, दीज आर द एबायोटिक फैक्टर्स विच आर इन्वॉल्व इन सच टाइप ऑफ डिजीज, दे डू नॉट स्प्रेड टू अदर हेल्दी प्लांट्स एंड दे आर इंड्यूस्ड यूजुअली बाय अनफेवरेबल एनवायरमेंटल कंडीशंस of soil, air, water, like or like there is mineral deficiency or mineral toxicity, high or low temperatures, improper water, improper oxygen availability, light relations, etc. The examples are blossom and rot disease of potatoes, blank heart of potatoes, and scald of apple. The number second class of this disease based on the nature of the causal agent is the infectious disease or parasitic disease. These diseases are caused by some living organism called as pathogens. The pathogen may be a fungus, bacteria, algae, nematode, virus, or a parasitic endosperm. It can spread from a diseased plant to a healthy plant, and in this case, the parasitic organism resides on the plant with what we call as host, and the pathogen, it may subsist in whole or only in a part of the host plant. Now again, there are different types of subtypes of this disease, whether it is infectious disease or non-infectious disease. Now coming to the types of the infectious disease or parasitic disease. So depending on the type of the organism, कौन सा ऑर्गेनिज्म कॉज करता है इन्फेक्शियस या पैरासिटिक डिजीज, वी हैव अगेन डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिजीज। फॉर एग्जांपल फंगल डिजीज, अब अगर कोई इन्फेक्शियस डिजीज इट इज कॉज्ड बाय द फंगस, इट इज कॉल्ड फंगल डिजीज। सिमिलरली वी हैव गॉट द इन्फेक्शियस डिजीज कॉज्ड बाय बैक्टीरिया, स्लाइम मोल्ड्स, वायरसेस, पैरासिटिक एंजियोस्पर्म्स, एल्गी, इंसेक्ट्स, माइट्स एंड नेमेटोड्स। सो वी कैन क्लासिफाई इन्फेक्शियस डिजीज और पैरासिटिक डिजीज depending on the nature of the causal organism. The causal organism may be fungus, it may be bacteria, it may be a slime mold, virus, parasitic angiosperm, algae, insect, mites, nematodes. So these are the subtypes of the infectious or parasitic disease depending on the nature of the causal agent. Similarly, we have got the subtypes of non-infectious disease based again on the type of the causal agent. अब कौन सा नॉन इन्फेक्शियस डिजीज है वो किसकी वजह से हो रही है, अगेन वी हैव वी कैन क्लासिफाई देम इनटू डिफरेंट सब टाइप्स। फॉर एग्जांपल इफ अ डिजीज इज कॉज्ड बाय द न्यूट्रिशनल डिसऑर्डर, इट मे बी ड्यू टू द टॉक्सिसिटी ऑफ ए न्यूट्रिएंट और ड्यू टू द डेफिशिएंसी, सिमिलरली ड्यू टू द डिसबैलेंस इन द सॉइल मॉइस्चर, इट मे ऑल्सो बी ड्यू टू द डिसबैलेंस इन द ऑप्टिमल टेम्परेचर। अब कोई फॉर एग्जाम्पल कोई खास प्लांट है ये 20 डिग्रीज में ही सर्वाइव करता है या ग्रोथ अच्छी दिखाता है, अब अगर टेम्परेचर जो है ये बढ़ गया, फॉर एग्जाम्पल 20 में रहता था अब 30 आ गया, या 20 में रहता था 10 आ गया, अब बहुत जो ये टेम्परेचर्स है 30 एंड 10 दे आर द एक्सट्रीम टेम्परेचर्स एंड दे कैन ऑल्सो कॉज द डिजीज। फोर्थ इज लाइट इंटेंसिटी डिसबैलेंस, अब लाइट की रिक्वायरमेंट होती है, अगर लाइट ज्यादा हो गया उसकी वजह से भी डिजीज हो सकती है, या लाइट इम्प्रॉपर आ रही है, पूरी की पूरी अच्छे से लाइट नहीं आ रही है। इसी तरह द कॉजल एजेंट में भी गैस, स्मोक और एनी अदर एयर पोल्यूटेंट, एंड द लास्ट वन इज दो डिजीज विच आर कॉज्ड बाय द केयरलेस स्प्रेइंग ऑफ केमिकल्स। सो दीज आर द सब टाइप्स ऑफ द नॉन इन्फेक्शियस और नॉन पैरासाइटिक डिजीज डिपेंडिंग ऑन द नेचर ऑफ द कॉजल एजेंट। One more type of classification is based on the multiplication of inoculum or pathogen generation. अब किसी प्लांट में अगर डिजीज होती है
वो अपना जनरेशन एक ही सीजन में कंप्लीट करता है या इट कंप्लीट्स इट इज जनरेशन, जो जनरेशन आ जाती हैं, लाइफ साइकिल जो होती है इनके, इट ऑकर्स इन मोर देन वन, जो इनका अपना सीजन होता है, जो क्रॉप सीजन है इसमें ही दो, मतलब अगर कोई कॉजल एजेंट है, कोई पैथोजन है फॉर एग्जांपल, डिपेंड करता है कि वो अपनी जनरेशन कब बढ़ाता है, इन द सेम सीजन जो क्रॉप सीजन होता है इसी में या अगले सीजन तक वो रहता है। तो डिपेंडिंग ऑन दैट ये इनोकुलम जो है, जो पैथोजन जो है, ये मल्टीप्लिकेशन कब करता है। वी हैव गॉट अगेन थ्री टाइप्स ऑफ डिजीज, वन इज मोनोसाइक्लिक और सिंपल इंटरेस्ट डिजीज, सेकेंड इज पॉलीसाइक्लिक और कंपाउंड इंटरेस्ट डिजीज, एंड थर्ड इज पॉलीएटिक डिजीज। मैं पहले भी ये कह चुका हूँ, अभी रिपीट करता हूँ, आप ये ध्यान से सुन लीजिएगा। मैंने कहा था कि वी हैव गॉट सम प्रोपेग्यूल्स, हमारे जो पैथोजन होता है इसमें प्रोपेग्यूल्स होता है जिससे प्रोपेगेट करता है। इट मे बी अ स्पोर, ये स्पोर हो सकता है, जैसे फंगल स्पोर्स हो सकते हैं या बैक्टीरियल स्पोर्स हो सकते हैं। अब ये स्पोर जो है यही इन्फेक्शन कॉज करते हैं। फॉर एग्जाम्पल इन्होंने किसी प्लांट को इन्फेक्ट किया, अब डिपेंड करता है कि ये अपना लाइफ साइकिल, अब ये जो स्पोर है वो वहाँ पर जर्मिनेट होगा, इसके बाद डिजीज प्रोड्यूस करने लगेगा, उसके बाद ये डिवाइड करने लगेगा, फिर से ये स्पोर प्रोड्यूस करने लगेगा। अब इसको बोलते हैं लाइफ साइकिल ऑफ द पैथोजन। अब डिपेंड करता है ये पैथोजन जो है लाइफ साइकिल एक ही क्रॉपिंग सीजन में कंप्लीट करता है कि मोर देन वन, जो क्या बोलते हैं इसको, क्रॉपिंग सीजन में कंप्लीट करता है। डिपेंडिंग ऑन दैट वी हैव गॉट थ्री टाइप्स ऑफ डिजीज, नंबर वन इज मोनोसाइक्लिक और सिंपल इंटरेस्ट डिजीज। अब ये जो डिजीज है ये क्या करते हैं, इनके एक क्रॉपिंग सीजन में एक ही जनरेशन होती है, इसकी दूसरी जनरेशन आती नहीं है। अब ये क्या करते हैं, फॉर एग्जाम्पल कोई ऐसा फंगस ले लीजिए आप, फंगस क्या करता है, स्पोर कॉज करता है। अब स्पोर क्या करता है, यही अगर कोई फॉर एग्जाम्पल कोई अनफेवरेबल कंडीशन आने लगी, एनवायरमेंटल कंडीशन फॉर एग्जाम्पल हाई टेम्परेचर, तो ये क्या करता है, ये स्पोर बनाता है। अब स्पोर की वजह से ये डोरमेंट हो जाता है, एंड इसके बाद जैसे फेवरेबल सीजन आने लगता है ये जैसे इन्फेक्ट करता है। अब इसने क्या किया, किसी प्लांट को इन्फेक्ट किया, लेकिन जैसे ही प्लांट का सीजन खत्म हो गया तब तक उसने क्या किया, इसने दूसरी जनरेशन अपनी प्रोड्यूस नहीं करी, फिर से इसने क्या किया, फिर से कोई फॉर एग्जाम्पल कोई ये स्पोर बनाया जो अगले सीजन तक वैसे की वैसे डोरमेंट रहता है। ऐसे डिजीज को हम बोलते हैं मोनोसाइक्लिक और सिंपल इंटरेस्ट डिजीज। तो इसमें जो क्वांटिटी होती है पैथोजेनिस की वो ज्यादा मल्टीप्लाई नहीं कर पाती है। इसकी एग्जांपल है लूज मोटाफीट। सेकंड टाइप ऑफ डिजीज इज पॉलीसाइक्लिक और कंपाउंड इंटरेस्ट डिजीज। अब इसमें क्या होता है कि जैसे इनोकुलम या कोई पैथोजन का कोई पार्ट बैठ गया प्लांट में, वो जल्दी से अपना लाइफ साइकिल प्रोड्यूस करेगा, कंप्लीट करके एक बार उसकी और एक जनरेशन आ गई इसी क्रॉपिंग सीजन में। तो ये क्या करता है यहाँ पे कि जो पैथोजन जो है इट मल्टीप्लाइज मनी टाइम्स इन द सेम ग्रोइंग सीजन। अब इसको कहते हैं हम पॉलीसाइक्लिक और कंपाउंड इंटरेस्ट डिजीज। इसकी एग्जांपल्स हैं वीट स्टम रस्ट, राइस ब्लास्ट, पोल्ट्री मिल्ड्यू एटसेट्रा। अब इसी की पॉलीसाइक्लिक एक और डिजीज है, तो इसको बोलते हैं पॉलीएटिक डिजीज। अब इनमें क्या होता है कि जो ग्रोइंग सीजन जो है, चूंकि मोर देन वन ईयर है, तो ये क्या करते हैं, ये भी अपना जो डिजीज साइकिल है मोर देन वन ईयर ही कंप्लीट कर पाते हैं। सच डिजीज आर कॉल्ड पॉलीएटिक डिजीज, फॉर एग्जांपल सीडर एप्पल रस्ट। मैं फिर से बताऊंगा, डिपेंडिंग ऑन द पैथोजन जनरेशन, हाउ मेनी जनरेशन ऑफ द पैथोजन आर प्रोड्यूस इन वन सीजन, ग्रोइंग सीजन ऑफ द होस्ट प्लांट, वी हैव गॉट डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिजीज। मोनोसाइक्लिक और सिंपल इंटरेस्ट डिजीज आर दोज डिजीज विच हैव ओनली वन जनरेशन ऑफ द पैथोजन इन वन क्रॉपिंग सीजन। हियर द इनोकुलम कम्स फ्रॉम अ रिजर्वायर एंड हेंस द अमाउंट ऑफ इनोकुलम इज फिक्स्ड, देयर इज नो रिपीटिशन ऑफ द डिजीज साइकिल विद इन द सेम क्रॉप सीजन, हेंस द डिस्पर्सल स्प्रेड विल बी वेरी स्लो। द एग्जाम्पल ऑफ डिजीज इज लूज मोटाफ डिजीज। नंबर सेकेंड इज पॉलीसाइक्लिक डिजीज और कंपाउंड इंटरेस्ट डिजीज। इसको इसलिए कंपाउंड इंटरेस्ट डिजीज कहते हैं क्योंकि जैसे कंपाउंड इंटरेस्ट में क्या होता है कि प्रिंसिपल रूट में जो इंटरेस्ट बढ़ता है वो भी ऐड होता है, वो भी
फिर एक प्रिंसिपल अमाउंट बन जाता है। इसी तरह यहाँ पे जो इनोकुलम है वो मल्टीप्लाई होता रहता है ऑब्वियसली। तो एक ही ग्रोइंग सीजन में जो डिजीज है वो ज्यादा फैलने लगती है क्योंकि यहाँ पे जो पैथोजेंस है वो मल्टीप्लाई होने लगते हैं। सो दीज डिजीज हैव मोर देन वन जनरेशन इन अ क्रॉपिंग सीजन। द इनोकुलम और द पैथोजन इन्फेक्ट इन द प्लांट विच मे बी होल पैथोजन और द पार्ट ऑफ द पैथोजन। इट इज मल्टीप्लाइड सेवरल टाइम्स ड्यूरिंग क्रॉप ग्रोथ इन अ सीजन। सो इन दिस केस द डिजीज स्प्रेड्स एट अ वेरी फास्ट रेट। एग्जाम्पल्स आर वीट्स, स्टेम रस्ट, राइस ब्लास्ट, पाउडरी मिल्ड्यू डिजीज, एंड थर्ड इज पॉलीटिक डिजीज। दिस आर ऑल्सो टाइप ऑफ द पॉलीसाइक्लिक डिजीज, बट हेयर द पैथोजन इट कम्प्लीट्स इट्स डिजीज साइकिल इन मोर देन वन ईयर। द एग्जाम्पल इज सीडर एप्पल रस्ट। वन मोर एग्जाम्पल ऑफ द सॉरी क्लासिफिकेशन ऑफ द प्लांट डिजीज डिपेंडिंग ऑन द प्लांट ऑर्गन इफेक्ट। अब कौन सा प्लांट ऑर्गन इफेक्ट हो रहा है बेस्ड ऑन वी हैव गॉट द डिजीज मे बी क्लासिफाइड एज फॉर एग्जाम्पल रूट डिजीज, जहाँ पे रूट की डिजीज होती है, रूट इन्वॉल्व होता है। अगर स्टेम हुआ तो हम कहेंगे स्टेम डिजीज, अगर लीव्स इन्वॉल्व हो गए हम तो कहेंगे फोलिएज डिजीज, अगर फ्रूट्स तो फ्रूट डिजीज, इसी तरह अगर सीडलिंग्स तो सीडलिंग डिजीज। सो दीज टाइप ऑफ डिजीज दे आर डिपेंडेंट ऑन द ऑर्गन विच इज एफेक्टेड ड्यूरिंग द डिजीज। सो द क्लासिफिकेशन डिपेंडिंग ऑन द प्लांट ऑर्गन एफेक्टेड आर root disease where the roots are affected, for example root rots, club root, vegetable wilt, other disease. The second is stem disease where the stem is affected, for example stem rot of jute, black stem rust of wheat. Third is foliage leaves where leaves are primarily affected, examples are leaf spots, leaf blight, leaf curl. The fourth is fruit disease where the fruits are the main these targets of the disease, for example crown gall of stone fruit, citrus canker. And lastly we have got seedling disease where the seedlings are affected, not the mature plant, for example seedling blight. One more classification of plant disease is done based on the kind or type of characteristic symptom it produces. Ab kaun sa symptom प्रोड्यूस होता है किसी डिजीज की वजह से, अगर हम सिम्टम्स को लेके चले वी कैन ऑल्सो क्लासिफाई द प्लांट डिजीज। फॉर एग्जाम्पल कहीं पर रेस्ट होता है तो हम कहेंगे रस्ट डिजीज है, सुमट्स, मिल्डेव, रूट रॉट्स, ब्लाइट्स, लीफ स्पॉट्स, विल्ट्स, कैंकर्स, फ्रूट रॉट्स। अब दीज आर ऑल द डिफरेंट टाइप्स ऑफ सिम्टम्स विच आर यूजली प्रोड्यूस एज अ रिजल्ट ऑफ अ डिजीज। सो डिपेंडिंग ऑन द कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम which a particular disease causes, we can also classify the disease as rust, smuts, mildews, root rots, blights, leaf spots, etc. ये जो सारे symptoms हैं ये आपको अलग अलग पढ़ने हैं in the symptomology. One more classification is which is dependent on the type of plants affected. अब कौन से plant type affect हो रहे हैं, for example अगर field crops जैसे आपका wheat या rice है, अगर ये इफेक्ट हो रहे हैं तो वी कैन कॉल देम एज फील्ड क्रॉप्स डिजीज। सेकंड इज वेजिटेबल डिजीज वेयर वेजिटेबल्स आर अफेक्टेड। थर्ड इज फ्रूट ट्री डिजीज वेयर फ्रूट ट्रीज आर अफेक्टेड लाइक एप्पल। फॉरेस्ट डिजीज आर दोज विच आर कॉज्ड इन द फॉरेस्ट प्लांट्स। एंड द लास्ट वन इज डिजीज ऑफ ऑर्नामेंटल प्लांट्स वेयर द ऑर्नामेंटल्स जो होते हैं घरों में रहते हैं फॉर डेकोरेशन पर्पजेज, उनमें अगर डिजीज लग जाए। So this is the classification based on the types of the plants which are affected during a disease. Now coming to one more aspect of the plant pathology, what we call as robot causes postulates. इससे पहले कि मैं postulates पे जाऊं, जो robot coach था वो एक medical doctor था and a bacteriologist. Robot coach was a German medical doctor and a bacteriologist. इसने बहुत सारा काम किया है इन द माइक्रोबायोलॉजी। ही इज नोन एज द फादर ऑफ मेडिकल माइक्रोबायोलॉजी एंड इसको फादर ऑफ माइक्रोबियल टेक्निक्स भी बोलते हैं। इन्होंने बहुत सारा काम किया लाइक ही डिस्कवर्ड